हेलो साथियों, नमस्कार। आप सभी साथियों का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। साथियों, सभी अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट कब घोषित होगा। सभी बार बार यही ट्वीट कर रहे हैं, यही मैसेज कर रहे हैं और यही टेलीग्राम पर पूछ रहे हैं कि कब तक सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट घोषित होगा। दोस्तों, सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष आलोक राज जी ने 25 मार्च 2024 तक सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट घोषित करने के बारे में बताया था। लेकिन दोस्तों, आप इसका बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। साथियों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा पहले फरवरी के अंत तक सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी करने के बारे में बताया। उसके बाद 5 मार्च तक और उसके बाद राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष आलोक राज जी ने ट्वीट करके बताया कि आचार संहिता से पहले सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों फिर से उन्हें एक ट्वीट किया और ट्वीट में बताया कि 25 मार्च तक सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी किया जा सकता है। इसके बाद दोस्तों आलोक राज जी ने फिर से एक ट्वीट करके बताया कि सूचना सहायक, जूनियर अकाउंटेंट, एएनएम, जीएनएम सभी भर्ती परीक्षाओं के रिजल्ट जारी किए जाएंगे। इसके लिए चुनाव आयोग से बाकायदा परमिशन ली जाएगी और परमिशन लेकर आईए का एग्जाम 25 मार्च तक और एएनएम, जीएनएम का 31 मार्च तक और बाकी जो भी एग्जाम है उनके भी रिजल्ट अप्रैल में जारी करने का प्रयास किया जाएगा। दोस्तों, अब आचार संहिता लग चुकी है और आचार संहिता के बाद अब 7 चरणों में चुनाव होने वाले हैं। चुनाव दोस्तों मई से शुरू होंगे और जून में जाके समाप्त होंगे। इसमें राजस्थान में 2 चरणों में चुनाव संपन्न होंगे, जो प्रथम चरण 19 अप्रैल को और दूसरा चरण 26 अप्रैल को होगा। इसके बाद दोस्तों 4 जून को चुनाव परिणाम आएंगे और चुनाव परिणाम आने के बाद आचार संहिता हटेगी। इसलिए दोस्तों लगभग 2.5 महीने का समय चुनाव में चले जाएगा। इसलिए चुनाव आयोग से परमिशन लेकर अभ्यर्थियों के हित में जिन भर्ती परीक्षाओं की परीक्षा हो चुकी है उनका परिणाम जारी करना चाहिए, जिससे अभ्यर्थी अगले चरण की तैयारी आसानी से कर सके। इसलिए राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड 3-4 दिन में काफ़ी रिजल्ट घोषित किए गए हैं। तो आप सभी के मन में ये विचार आ रहा है कि सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट आचार संहिता में कैसे निकलेगा, क्या कोई रिजल्ट आचार संहिता में निकाल सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड अपना कार्य कर रहा है और चुनाव आयोग से परमिशन लेकर सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी किया जा सकता है। इसमें कोई दो राय नहीं है। इसलिए दोस्तों आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। बहुत जल्दी सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट घोषित किया जाएगा। और आपको बता दूं दोस्तों, 20 से 22 तारीख के बीच में, 20 मार्च से 22 मार्च के बीच में आपका सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट घोषित करने की पूरी संभावना है। अधिकतर भर्ती परीक्षाओं के एग्जाम होने के 2 माह के अंदर उसका परिणाम घोषित कर दिया जाता है। तो दोस्तों सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट भी अगले वीक में जारी होने की पूरी संभावना है। साथियों, किसी भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी करने और फाइनल आंसर की जारी करने में थोड़ा समय तो लगता है, लेकिन दोस्तों किसी भी भर्ती परीक्षा का रिजल्ट थोड़ा लेट हो जाए लेकिन किसी कारण कोर्ट में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि किसी भी कारण से कोई भर्ती परीक्षा यदि कोर्ट में उलझ जाती है तो उसमें बहुत समय लग जाता है। इसलिए दोस्तों थोड़ा सब्र रखिए। बहुत जल्दी सूचना सहायक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी होने वाला है। प्रारंभिक आंसर की जारी होने के बाद कई अभ्यर्थियों ने प्रश्नों के उत्तरों पर आपत्ति लगाई है, जिसमें लगभग 50 से अधिक क्वेश्चन हैं। लेकिन दोस्तों आपको मैं बता दूं, फाइनल आंसर की में 5 से 6 क्वेश्चन के लगभग डिलीट होंगे, इससे ज़्यादा क्वेश्चन डिलीट नहीं होंगे। और साथियों, जैसे ही लोकसभा चुनाव खत्म होंगे उसके बाद जून या जुलाई में आपका टाइपिंग टेस्ट हो जाएगा। इसलिए आप टाइपिंग टेस्ट की तैयारी अभी से करते रहें और साथ ही साथ आप सूचना सहायक भर्ती परीक्षा से भी ऊपर वाली कई वैकेंसी आई हुई है, उनकी भी आप साथ के साथ तैयारी करें। दोस्तों आपको सरकारी नौकरी लगनी है, लेकिन साथियों सूचना सहायक भर्ती परीक्षा के ग्रेड पे 2800 है। लेकिन दोस्तों वर्तमान में कई भर्ती परीक्षाएं इससे उच्च ग्रेड पे वाली निकली हुई है और आने वाले समय में कई भर्तियां आने वाली है। इसलिए आप साथ के साथ उसकी तैयारी भी करते रहें। साथियों, कई अभ्यर्थी बार बार ये प्रश्न कर रहे हैं कि सर सूचना सहायक भर्ती परीक्षा की कट ऑफ क्या रह सकती है। दोस्तों ये मेरे एनालिसिस से बनाई गई कट ऑफ है, आप इसको फाइनल कट ऑफ ना समझें। साथियों कैटेगरी वाइज संभावित कट ऑफ है। इस कट ऑफ के लगभग आपके 3-4 क्वेश्चन कम भी हो रहे हैं तो आपको 100% टाइपिंग करनी चाहिए। फाइनल कट ऑफ राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा रिजल्ट जारी करने पर ही पता चलेगा।
लेकिन आप इस कट ऑफ को संभावित कट ऑफ मानते हुए अपनी तैयारी नियमित रूप से करें। दोस्तों, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा रिजल्ट के बाद आपको अच्छा खासा टाइपिंग के लिए समय मिलने वाला है, जिसे अभी तक भी आपने कोई टाइपिंग स्टार्ट नहीं करी और रिजल्ट के बाद भी जो टाइपिंग टेस्ट करना चाहते हैं वह आराम से कर पाएंगे। सूचना सहायक भर्ती परीक्षा की टाइपिंग इतनी हार्ड नहीं होती है। आप हिंदी और इंग्लिश दोनों की टाइपिंग 20 की स्पीड आराम से 1 महीने के अंदर निकाल सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों। इसी प्रकार की नवीनतम व ताज़ा अपडेट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल व टेलीग्राम ग्रुप आरकेएम टेक इन्फो को ज्वाइन कर ले। आपको समस्त भर्तियों की जानकारी यहाँ पर समय पर मिलती रहेगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।